अनन्ताय वक्रतुण्डाय गौरीतनयाय धीमहि गजेशानाय भालचन्द्राय श्रीगणेशाय धीमहि हमारे बीच में पधार चुके हैं, आपका स्वागत। और वाइस चांसलर संस्कृत यूनिवर्सिटी, आप सभी लोगों से प्रोफेसर जीडी शर्मा, ओम दीप ज्योति परम ब्रह्म दीप ज्योतिर्जनार्दनः दीपो हरतु मे पापं दीप ज्योतिर्नमोऽस्तु ते। ॐ एक बार सभी लोग आपका स्वागत करें। डॉक्टर जयंत जोशी जी से, एल एन जोशी जी से मैं निवेदन करूंगा कि गिरीश कुमार कदम at the same time
I very much heartily express my regards to Professor Jitin Mishra ji, Professor Ishwar Bharadwaj ji, and Professor Didi Sharma ji, and all our friends and delegates. Dear friends, we have entered the second decade of 21st century. The development of science and technology during the last two centuries, the most particular with the achievement of science and technology, can it be considered that a man with all sorts of comforts and luxuries is happy today? I think no. The answer seems to be a big no. The fast pace of ever-changing trends in modern life is causing physical, mental, moral, social, and spiritual problems. No doubt, the ultimate goal of yoga is self-realization. But yoga at the same time paves the way for physical, mental, spiritual, and social well-being, as well as yoga gives immense benefits to the body, mind, and spirit. Only a person who is aware of his inner self can be a part of social change or social transformation. Needless to say that for a healthy and beautiful society, entering nurtured with the human values through the practice of yoga, a society of tolerant, truthful, non-violence, unselfish, honest. Only perfection in action is yoga. If we are living in this life and it is very perfect, we are living a yogic life. Swami Vivekananda used to say, India will be raised not with the power of flesh, but with the power of spirit. Not with the flesh of destruction, but the power with peace and love. Hidden under the ashes of apparent death, the fire of our national life is yet smoldering, and that the life of this nation is spirituality. Therefore, the dream of transformation of the society can come true only by banning the evil's actions, by purifying one's thoughts with spirituality. Yoga not only liberates the soul, but transforms the whole personality, and therefore man becomes more human, more kind, and more useful for the society. Therefore, the application of yoga for social well-being and social transformation is need of the hour. When the sun of yoga will shine over the horizon of the world and society today, the social evil, all the immoral and inhuman behavior will disappear, and dream of the peaceful, prosperous, blissful, and transformed society will be fulfilled. Yoga indeed emerges a person into the essence of Satyam, Shivam, and Sundaram, truth, bliss, and consciousness. So, I again welcome you all in this very pure and spiritual moment. I all the way coming from all over the world, particularly the delegates from abroad, US, UK, Germany, Italy, and New Zealand. I would request all of you to be completely here for 2 days. Forget everything, what you are doing, what you are for. You are here for the purpose of social transformation through yoga. Once again, welcome you all. And once again, I will say thanks to all the dignitaries giving time to our inaugural session. Thank you very much. Thank you. Akhyaji, co-organizer Dr. Joshi ji, and the outstanding professors and teachers in the field of yoga who have gathered here from various parts of the country and from the countries overseas, delegates, students, friends, ladies and gentlemen. It is my proud privilege
to be here amongst you this morning, to be a part of this conference, Social Transformation Through Yoga, is a subject which is a need of the hour globally to maintain the sense of oneness, peace, and brotherhood. Today, our ancient values are somewhere lost. And social transformation, if becomes a habit of every living being, then Vasudeva Kutumbakam, Honorable Vice Chancellor, was sharing this view in the morning when we our ultimate deliverance of social transformation. Because I have been given only 5 minutes, I have taken 2 more minutes. Sorry for that, sir, and thank you very much. ॐ यो भूतं च भुवं च सर्वं यश्चाधितिष्ठति स्वर्यस्य च केवलं तस्मै ज्येष्ठाय ब्रह्मणे नमः ॐ शान्तिः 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 मंच पर विराजमान आज की इस संगोष्ठी के अध्यक्ष पद को सम्मानित करने वाले प्रोफेसर पीयूष कांत दीक्षित जी, जो उत्तराखंड संस्कृत विश्वविद्यालय के माननीय कुलपति हैं, बहन मीरा शर्मा जी जो लंदन से यहाँ पधारी हैं, मुख्य अतिथि के रूप में मंच की शोभा हैं, प्रिय भाई डॉक्टर जेपीएन मिश्रा जी जो गुजरात केंद्रीय विश्वविद्यालय में डीन हैं, भाई जीडी शर्मा जी जो विश्वविद्यालय पतंजलि विश्वविद्यालय में योग विभाग अध्यक्ष के साथ कुल सचिव और डीन एकेडमिक का कार्य भी देख रहे हैं, प्रिय डॉक्टर कामाख्या जी जो इस गोष्ठी के संयोजक हैं, समन्वयक हैं, और प्रिय डॉक्टर लक्ष्मी नारायण जोशी जी जो गोष्ठी के सह संयोजक हैं, सभी मेरे सम्मुख विराजमान माननीय अतिथिगण, बेंगलोर से जयदेव जी हैं, डॉक्टर मालसे जी हैं, मैंगलोर से कृष्णा शर्मा जी हैं, जम्मू से और दिल्ली से अनेक दूरस्थ प्रदेशों से यहाँ इस संगोष्ठी में प्रतिभाग करने के लिए जो आए हैं, उन सभी को मेरा प्रणाम। और सभी यहाँ जो छात्र छात्रागण उपस्थित हैं, उनको सबको शुभकामनाएं और आशीर्वाद। मैं जिस सोशल ट्रांसफॉर्मेशन की बात कर रहे हैं, योग तो है ही सोशल ट्रांसफॉर्मेशन का सबसे अधिक और सर्वोत्तम उपाय। योग अगर जीवन में अपनाएंगे तो प्रत्येक का जीवन बदलेगा, और जब जैसा आचार्य श्रीराम शर्मा जी ने कहा है, हम बदलेंगे युग बदलेगा, और हम सुधरेंगे युग सुधरेगा। जब अपने से हम शुरू करते हैं तो ही संसार बदलेगा, अगर अपने से शुरू नहीं किया तो संसार कभी नहीं बदलने वाला। इसी तरह से करुणा का भाव दूसरे के कष्ट को देख करके पैदा हो तो उसकी हेल्प करेंगे हम। और कोई भी ऐसा है, सड़क पर पड़ा एक्सीडेंटल केस मरने से बच जाएगा। संत हृदय नवनीत समाना, कहा कबिन पे कहा न जाना। कवियों ने ऐसा कहा है कि संत का हृदय मक्खन की तरह कोमल होता है, लेकिन संत के बारे में जो कहा है वो पर्याप्त नहीं कहा, ठीक नहीं कहा है। तुलसी कहते आगे, निज परिताप द्रवे नवनीता, पर दुख द्रवे सो संत पुनीता।
मक्खन तो तब पिघलता है जब उसके ऊपर अपनी तपस पड़ती है, लेकिन संत का हृदय तो दूसरे के दुख को देख करके पिघलने वाला है, इसलिए कहीं उससे और आगे की स्थिति है। तो जब हमारी ऐसी स्थिति हो जाए, दूसरे के दुख को देख करके द्रवित होना शुरू हो जाए, तो समझिए कि ट्रांसफॉर्मेशन हो गया है। यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान और समाधि जो अष्टांग है वो सारा साधन ही इसी क्रम में है। एक अहिंसा को अपना ले, दूसरे को कष्ट नहीं देना, किसी भी रूप में नहीं देना, न मन से, न वाणी से, न कर्म से। और जब तीनों में एकता आ जाती है, मनस्य एकम वचस्य एकम कर्मण्य एकम आत्मना, मन में वाणी में कर्म में एक जैसा भाव आ जाए, नहीं कष्ट देना किसी को। समय ही नहीं है, अभी घंटी बजानी शुरू कर देंगे तो टाइम मिलेगा फिर बात करेंगे। मैं इन्हीं शब्दों के साथ अपनी वाणी को विराम देता हूँ और आप सबके मंगल की कामना करता हूँ। ओम शांति। जो हमारी दो मुख्य रूप से जो एक तो हमारा रिसर्च पेपर इंटरनेशनल जर्नल ऑफ योगा एंड एलाइट साइंसेस जिसका 11th इशू है वॉल्यूम 6 नंबर 1, जोरदार तालियों के साथ में इंटरनेशनल जर्नल ऑफ योगा एंड एलाइट साइंसेस के साथ साथ शोविनियर को भी लाएंगे जो कि आज का सबसे महत्वपूर्ण आकर्षण है। इंटरनेशनल जर्नल ऑफ योगा एंड एलाइट साइंसेस 11th इशू, सभी लोग एक बार जोरदार तालियां बजाएंगे। दूसरे चरण में सोविनियर जो आज का मुख्य आकर्षण है हमारा, सोविनियर को भी लाएंगे। हाँ, सोविनियर पीयूष कांत दीक्षित वाइस चांसलर ऑफ उत्तराखंड संस्कृत यूनिवर्सिटी, एक बार सभी लोग पुनः करतल ध्वनि के साथ में। बहुत बहुत धन्यवाद। आप हिस्से का वो हमारे भीष्म पितामह जी ने ले लिया, तो मेरे लिए तो कहने को कुछ बचता ही नहीं है फिलहाल, लेकिन मैं अति संक्षेप में सिर्फ दो बात आपके सामने रखूंगा, क्योंकि इसके बाद मेरा कीनोट लेक्चर है, उसमें अपने विचार में आपसे शेयर करूंगा। योगा कर्मश कौशलम और योगा चित्त वृत्ति निरोध, ये दो सूत्र हर वो व्यक्ति जानता है जिसे योग का थोड़ा बहुत भी ज्ञान है, क्योंकि योग की प्रारंभिक शिक्षा भी संभवतः इन्हीं सूत्रों से होती है। और उत्तर मैं अपने कीनोट एड्रेस में देने की कोशिश करूंगा। अच्छा होगा कि हम लोग माननीय कुलपति महोदयों को सुने, क्योंकि उनकी ओजस्वी वाणी सुनने से हम लोग सभी लोग लाभान्वित होंगे। मैं अपनी बात अपने कीनोट लेक्चर में रखूंगा। धन्यवाद। पीयूष कांत दीक्षित जी वाइस चांसलर संस्कृत यूनिवर्सिटी। मूकं करोति वाचालं पंगुं लंघयते गिरिं यत्कृपा तमहं वंदे परमानंदमाधवं। अज्ञानतिमिरांधस्य ज्ञानांजनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः। सुधारस सहोदरा सरसभावपूर्णांतरा जयत्यमर भारती भुवनमोदमातन्वती जयत्यपि गजाननो विविध विघ्न विद्रावणो जयत्यपि च शंकरः सकलमंगलस्याकरः। मान्याः अंतरराष्ट्रीय सम्मेलने योग माध्यमेन समाजे परिवर्तनं कथं संभवति, अत्र श्रीमन्तः योग शास्त्र निष्णातः अस्माकं सर्वेषां प्रियः
श्रीमंतः ईश्वर भारद्वाज महोदयः उपस्थितः सन्ति। वस्तुतः ईश्वरस्य योगदर्शने यत् स्वरूपम् अस्ति तत् स्वरूपं भवन्तः सर्वे साधु जानन्ति। क्लेश कर्म विपाकाशयैः अपरामृष्टः एतादृशः अस्माकं ईश्वर भारद्वाज महोदयः विद्यन्ते। तत्र सुदूर देशतः समायातः मीरा शर्म महोदयः अत्र समुपस्थितः। श्रीमन्तः जेपी एन मिश्रा महोदयः अस्माकं अस्य आयोजनस्य संयोजकाः प्रियाः कामाख्य कुमार महोदयः अस्माकं उत्तराखंड संस्कृत विश्वविद्यालयस्य एव आचार्याः योग विज्ञान विभागीयः श्रीमन्तः जोशी महोदयः देशस्य अथ च देशांतरात् अत्र चर्चार्थं समुपस्थिताः योग विशेषज्ञाः आचार्यः विद्वांसः विदुष्यश्च। अपने कुछ वचनों के साथ मैं अपनी बात को पूरा करता हूँ और शुभकामना देता हूँ कि आपका यह आरंभ सफल हो, पूर्णता के लिए हो, सार्थक हो। नमस्कार, धन्यवाद। और यही छोटी छोटी लर्निंग्स हैं जो एक्सपर्ट्स हमारे बीच में साझा कर रहे हैं। अगर हम इनको ले जाएंगे अपने साथ गांठ बांध करके अगर ले जाते हैं और उसका अपने व्यवहार में उनको इम्प्लीमेंट करते हैं तभी इस कॉन्फ्रेंस का आयोजन जो है सिद्ध होगा। नहीं तो ये एक आयोजन तो हो जाएगा, प्रयोजन इसका कुछ सिद्ध नहीं होगा। एक मनी भी लगा, आप लोग दूर दूर से आए भी, ये छोटी छोटी बातें जो एक्सपर्ट्स हमारे बीच में साझा कर रहे हैं उनको हम किस तरीके से अपने जीवन में लागू करें। नाउ इन द नेक्स्ट स्टेप आई वुड लाइक टू इन्वाइट डॉक्टर Meera Sharma to express her views on the same topic. Dr. Meera Sharma. Greetings and Abhinandan to all presenters here. Main श्री दीक्षित जी की संस्कृत में भाषण सुनने के बाद मुझे लग रहा है कि इंग्लिश में नहीं बोलना चाहिए। सो दिस इज़ अ कॉल फॉर अवेकनिंग अगेन थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स बैक, कितने जनरेशंस के बाद आज योगा की फिर लोगों को ज़रूरत है। इसलिए किस लिए ज़रूरत है योगा की? योगा इज़ अ स्मॉल वर्ड विच इज़ एक्सप्रेसिंग द इम्पॉर्टेंस ऑफ होलनेस फॉर द ग्रोथ एंड प्रोग्रेस ऑफ ह्यूमैनिटी। अभी बहुत लोगों ने यहाँ पे मेंशन किया है वसुदेव कुटुंबकम। नाउ ये तो हमारा वैदिक मैसेज है वसुदेव कुटुंबकम, जो कि ये बताता है कि हमारे यहाँ कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसको कि धर्म के नाम पे हम अलग रख सकें। दिस इज़ फॉर द होल यूनिवर्स। जो हमारे योगा में वेदाज में जो भी मैसेजेस हैं, दिस इज़ फॉर द इंटायर ह्यूमैनिटी। फैमिली प्रोग्रेसेस बाय द सपोर्ट ऑफ ईच अदर विद देयर कंट्रीब्यूशन। जिसके पास हर फैमिली में सब लोग अलग हो गए, जिसके पास ना हमारा जो सोशल कंडक्ट है, this is the reflection of our ethical moral values. Now ethical moral values aajkal keval shabdon mein reh gayi hain, they are gradually vanishing. Why we are searching for God, why we are looking for truth? Because we are separate, we feel we are separate from God. And when in Vedas it says that aham brahmasmi, if you just work on body, which is happening these days in Western world, it just remains a exercise. It is not a yoga as a human being.
So in order to transform, we need to understand that body, that our mind is a transformer between our body and spirit. And until we realize our spiritual nature, our spirit, our true nature, we will never be happy and in peace. No wealth in the world can make you happy. Again, transformation is not a change, it's an integration. And what is transformed can never be same again. When you transform, you're not the same person. So all have to be psychologists or doctors or anything. If there is a saying in the Western world that if universe offer you orange, you know you are here to make lemonade. Yeah. So whatever by Vedas have done lot of work on, they have the best way of teaching you how to control your mind and making your mind work for you instead of you working for the mind. And so coming back to the yoga is a yog means uniting your body, mind and soul and being a whole person instead of living in bits and pieces and being confused, who am I? Our Vedic scriptures, it's very important to know who am I. Yeah? Just saying Raham Brahmasmi is not good enough unless you know who am I, what am I here for, what am I doing, what is my existence. So knowing who am I is the way to be a whole person. Well, when I'm working with my clients, I use meditation instead of medication. So they come, they are drug addicts and they are they have other addictions, lot of addictions. So addiction is a kind of a replacing your unhappiness with something else. So that's what they are doing, they are addicted to it. So through the work of yoga, I help them to reduce that addiction and help them to through meditation. Especially the breath work is so wonderful in yoga. By control of your breath, you can heal yourself, and I have done it myself. Again, coming to a lot of people before me, they talked about it, about Vasudeva Kutumbakam, and about the how we can be happy, how we cannot be happy unless our neighbors are happy or other people are happy. The trouble these days is not that. Trouble these days, in my experience, is that people are unhappy to see other people happy and for your spirit. And when you are at that place, the rest of the world is a beautiful place. Okay, I will finish at that. My time is over. So sir, transformation के ऊपर ले रही है। आज समाज को इस तरह से आगे लेके जाने के लिए और फुली समाज को ट्रांसफर करने की, अच्छे रास्ते पर लेके जाने की जरूरत है और योग के जरिए ये काम आसान है। आपकी संस्था जिस तरह से काम कर रही है, ऐसे ही संस्था जो जनमानस में नीचे तक गई हुई है, वही ये अच्छा काम कर सकती है। मुझे बहुत खुशी हुई है कि आप समाज के सभी वर्गों को साथ लेके उनको योग के द्वारा और इन्हीं उपायों के साथ उसको एक अच्छे नागरिक, सुसंस्कृत नागरिक, समाज को कुछ देने के लिए उन्हें ट्रांसफॉर्मेशन लाने का जो काम कर रहे हैं, वो काम सराहनीय है।
इस कार्य को मैं मेरी शुभकामनाएं देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। ओके, आपका स्वागत करें। नेक्स्ट डॉक्टर कामाख्या कुमार। डॉक्टर कामाख्या कुमार जी, जोरदार तालियों के साथ में आपका स्वागत। अगले चरण में प्रतिभा जी से निवेदन करूंगा कि आप स्टेज में आके अगले चरण में डॉक्टर अर्पिता जोशी जी से मैं निवेदन करूंगा कि आप थैंक यू सो मच। ये पहला सेशन हमारा आज के कार्यक्रम की मुख्य अतिथि के रूप में पधारी लंदन से डॉक्टर मीरा डीन, प्रोफेसर ईश्वर भारद्वाज सर हेड एंड डीन गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय से पधारे, और धन्यवाद करता हूँ। जैसा कि मैं सभी के प्रति आभार व्यक्त करता हूँ कि आप लोग बहुत दूर दूर से यहाँ पर आए और आपने हमारे कार्यक्रम की आज्ञा है, और बहुत दूर दूर से जो लोग आए उनका मैं हृदय से आभार व्यक्त करता हूँ, मुख्य रूप से कुलपति जी का और हमारे सारे सीनियर प्रोफेसर्स का जो हमारे बीच में आए। और इन्हीं शब्दों के साथ सबका धन्यवाद, और चाय के तुरंत बाद हमारा सत्र शुरू होगा। धन्यवाद। भैया राम मेरे को